आज मैं सुबह सुबह मामूल के मुताबिक छत पर आया तो देखा कि कल सुबह से बारिश शुरू थी और अभी तक बारिश हो रही थी। और मैंने देखा कि हमारी छत पे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें बिखरी हुई हैं और मैंने सोचा क्यों ना घर वालों के उठने से पहले ये सब कुछ समेट लिया जाए। हर गली और कूचे में पानी के समुंदर खड़े थे और हमारी गली में भी पानी खड़ा था। चलें खैर, बरसात के मौसम में ऐसा तो होता ही रहता है। इसके बाद मैंने अपना काम करना शुरू किया और इस दौरान मेरी मुलाकात अपने रिलेटिव से होती है जिन्होंने मजाकिया अंदाज में मुझे सलाम किया। मैंने उनको बड़े अदब से उसका जवाब दिया, अपने टास्क को मुकम्मल किया और छत को चमका दिया, लेकिन इस दौरान मेरे सारे कपड़े भीग गए थे। इसके बाद मैं अपनी कैट्स की तरफ नीचे आता हूँ जो काफ़ी देर से मुझे याद कर रही थी और उन्हें काफ़ी ज़्यादा भूख भी लगी थी, तो मैंने उन्हें खाना डाला। तो कैसा लगा आपको मेरा व्लॉग? प्लीज़ कमेंट मी, आई विल बी रिप्लाई यू। थैंक यू, बाय।